आज हम लोग देखेंगे S4 साउंड। प्रीवियस क्लास में देखे तो हम लोग क्या S3 साउंड जो हमारा हार्ट में कैसे प्रोड्यूस होता है। S3 साउंड कौन सा साउंड था? ये टा। ठीक है, S4 साउंड भी है, वो आपका टा होता है। ठीक, तो यहाँ पे देखेंगे कि जब हमारा ब्लड आर्ट्रियम से वेंट्रिकल की तरफ से होता है तो हार्ट में कॉन्ट्रैक्शन और रिलैक्सेशन करता है। जब आपका हार्ट मसल्स कॉन्ट्रैक्ट और रिलैक्स करेगा तो एक वाइब्रेशन प्रोड्यूस होगा। जब यहां से वाइब्रेशन आपका प्रोड्यूस हो रहा है, ठीक, तो एक साउंड निकालेगा ना, साउंड निकालेगा। जो साउंड जो आपका जो निकलेगा ना वो टा निकलेगा। ये आपका जो है S4 साउंड है। वो निकलता कैसे है? ये साउंड को हम लोग है विद द हेल्प ऑफ दिस साउंड is not assaulted by स्टेथोस्कोप। ठीक है, ये साउंड को हम लोग स्टेथोस्कोप से लिसन नहीं करते हैं, लेकिन जो भी साउंड था S1 साउंड, S2 साउंड, वो सबको हम लोग स्टेथोस्कोप से लिसन कर रहे थे। स्टेथोस्कोप का कौन सा पार्ट से? डायफ्राम से। S3 का साउंड को किससे हम लोग लिसन कर रहे थे? बेल से। जो स्टेथोस्कोप का जो बेल वाला जो पार्ट होता है उससे हम लोग उसको लिसन कर रहे थे। लेकिन आपका S4 साउंड है वो स्टेथोस्कोप से हम लोग लिसन नहीं कर सकते हैं। ठीक है, ये साउंड है जो आपको एक ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन होता है। ठीक, जब आपका ये हार्ट मसल्स के द्वारा, ठीक है, आपका ये हार्ट मसल्स है, हार्ट मसल्स के द्वारा जब कॉन्ट्रैक्शन और रिलैक्सेशन होता है तो क्या आपका एक वाइब्रेशन प्रोड्यूस होता है। ठीक, वाइब्रेशन प्रोड्यूस तो आपका S4 साउंड है वो सुनाई देता है। ठीक है, तो इसमें क्या हो रहा है? आपको मायोकार्डियल वाइब्रेशन हो रहा है। मायोकार्डियल वाइब्रेशन होता है। ठीक है, वो आपको साउंड प्रोड्यूस कर रहा है। ये कहां पर होगा? आर्टियल सिस्टोल। ठीक, जैसे कि हम लोग देख रहे थे यहां से डायस्टोल स्टार्ट हुआ तो यहां पे एंड ऑफ डायस्टोल और प्री सिस्टोल के पास आपका कौन सा साउंड सुना दे रहा था? S1। ठीक है, जब यहाँ सिस्टोल स्टार्ट हुआ तो यहाँ पे एंड ऑफ सिस्टोल हुआ, एंड ऑफ सिस्टोल और प्री डायस्टोल के पोजीशन पे कौन सा? S2 साउंड प्रोड्यूस हो रहा था। ठीक है, फिर एंड ऑफ डायस्टोल प्री सिस्टोल आपका स्टार्ट हो रहा था तो यहाँ पे क्या कौन सा साउंड सुना दे रहा था? S3। फिर यहाँ पे एंड ऑफ सिस्टोल अब प्री डायस्टोल स्टार्ट होगा, प्री डायस्टोल स्टार्ट होगा तो यहाँ पे कौन सा साउंड सुना देगा? S4। ठीक है, ये आपका साउंड है ना वो ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन में प्रोड्यूस होता है। जैसे ये आपका एक ग्राफ है, ठीक है, तो ये ग्राफ में मान लीजिए कि यहाँ से साउंड प्रोड्यूस हो रहा है। ठीक, ये आपका S1 साउंड हो गया। ठीक, फिर यहां से आया ये S2 साउंड, फिर S3। ये जो साउंड होता है वो वेरी वेरी लो होता है, मतलब ये साउंड को हम लोग डायरेक्टली स्टेथोस्कोप से नहीं सुन सकते। इसका एक डिवाइस होता है, उस डिवाइस का नाम है फोनोकार्डियोग्राम। फोनोकार्डियोग्राम एक डिवाइस होता है जिसके थ्रू हम लोग हार्ट साउंड को लिसन करते हैं। ठीक है, तो हम लोग को पता चल गया कि S4 साउंड कैसे रिलीज होता है। जब आपका हार्ट मसल्स में कॉन्ट्रैक्शन रिलैक्सेशन होगा तो एक वाइब्रेशन प्रोड्यूस होगा, उस वाइब्रेशन के द्वारा आपको S4 साउंड है वो रिलीज होता है। ठीक है, S4 साउंड का सिंबल है टा। ठीक, अब उसके बाद आते हैं
कि हमारा जो हार्ट है वो कौन सा इंटरकोस्टल स्पेस पे कौन सा वाल्व खुलता है, ठीक है, पल्मोनरी वाल्व कहाँ खुलता है और ये ट्राइकस्पिड वाल्व और बाइकस्पिड वाल्व कहाँ ओपन होता है, ठीक है। ठीक है, ये आपका क्या है, रिप के, ठीक है। यहां पे मान लीजिए कि मेरा हार्ट यहां से आपको पल्मोनरी ओपन हुआ, ए एरोटिक, ठीक। आपका जो पल्मोनरी वाल्व और एरोटिक वाल्व है वो कौन सा इंटरकोस्टल स्पेस के पास है, वो आपका है सेकेंड इंटरकोस्टल स्पेस। ये दोनों कौन सा स्पेस में है, सेकेंड इंटरकोस्टल स्पेस के पास, ठीक है। एक है आपका राइट ICS, एक है लेफ्ट ICS, ठीक। उसके बाद आता है ट्राइकस्पिड वाल्व और बाइकस्पिड वाल्व है, वो आपका 5th नंबर इंटरकोस्टल स्पेस के पास है। कौन सा, 5th ICS, कौन सा, ट्राइकस्पिड और बाइकस्पिड, जिसको हम मिट्रल वाल्व भी बोलते हैं। ये कौन सा स्पेस के पास ओपन होता है, ये 5th इंटरकोस्टल स्पेस के पास ये है जो ओपन होता है, ठीक है।